हेलो मित्रों, खुद की बीमारी खुद का इलाज चैनल में सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम अजवाइन अजवाइन एक ऐसा प्लांट है जो मसाले के रूप में काम में आता है। अजवाइन हर घर में उपलब्ध रहता है। अगर किसी के घर में उपलब्ध ना हो तो निश्चित रूप से किराने की दुकान से आप प्राप्त कर सकते हैं। लोग इसे घर में भी लगाते हैं और घर में भी लगा करके इसे उगाया जाता है और अजवाइन घर से प्राप्त पौधे से कर सकते हैं। मित्रों, इसे अंग्रेजी में अजवान, हिंदी में अजवाइन और गुजराती में अजमो, मराठी में ओबा और बंगाली में जवान कहते हैं। मित्रों, आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है अजवाइन को, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो उसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। मित्रों, इसमें बहुत ही गुणकारी औषधि होती है और इसमें कई प्रकार के गुण पाए जाते हैं। इसके अंदर एक प्रकार का सुगंधित उड़नशील द्रव्य भी होता है। मित्रों, यह दीपन, पाचन, वातानुलोमन, शूल प्रशमन, जीवाणु नाशक, गर्भाशय उत्तेजक, उदर कृमिनाशक होता है, पित्तवर्धक होता है, शुक्रनाशक होता है और यह वेदना स्थापन होता है। यह कई प्रकार के रोगों में काम में आता है, जैसे खांसी। इसके चूर्ण की 2-3 ग्राम मात्रा को गर्म पानी या गर्म दूध के साथ दिन में 2 या 3 बार लेने से भी जुकाम, सिर दर्द, नज़ला, मस्तक शूल, कृमि पर लाभ होता है। मित्रों, यह अजवाइन जो है वो दूसरा काम है, सिर के जुओं को नष्ट कर देता है। 10 ग्राम अजवाइन चूर्ण में 5 ग्राम फिटकरी मिला दही या छाछ में मिलाकर बालों में मलने से लीखें तथा जुएं मर जाती हैं और पूरी तरह से सर से जुएं निकल जाती है। मित्रों, यह बहुत ही काम का अजवाइन होता है। मित्रों, यह बहुत लोग अपने घरों में शराबियों से परेशान रहते हैं। मित्रों, यह अजवाइन शराब को छुड़ा सकती है। मित्रों, कैसे आदत छूटती है शराब की आदत? शराबियों को जब शराब पीने की इच्छा हो तथा रहा ना जाए तब वो अजवाइन 10-10 ग्राम की मात्रा में 2-3 बार चबाएं तो शराब की आदत छूट जाती है। दूसरी विधि है, आधा किलो अजवाइन 400 ग्राम पानी में पकाकर जब आधा से भी कम शेष रहे तो छानकर शीशी में भरकर फ्रिज में रखें। भोजन से पहले 1 कप काढ़े को शराबी को पिलाएं जो शराब छोड़ना चाहते हैं और छोड़ नहीं पाते। उनके लिए यह प्रयोग का वरदान समान है। हमने हजारों शराबियों को इस प्रयोग से शराब मुक्त किया है और इससे शराब छूट जाता है। मित्रों, यह शराबियों के लिए वरदान साबित हुआ है। अगला रोग है मित्रों मलेरिया ज्वर। मलेरिया ज्वर के बाद हल्का हल्का बुखार रहने लगता है। इसके लिए 10 ग्राम अजवाइन को रात में 100 ग्राम जल में भिगो दें और प्रातः पानी गुनगुना कर जरा सा नमक डालकर कुछ दिन सेवन करें तो पूरी तरह से बुखार छोड़ देता है। अगला रोग है मित्रों पित्ती उछलना। पित्ती उछलना मतलब शरीर में खुजली होती है, बड़े बड़े फफोले पड़ जाते हैं और ये खुजलाता रहता है, तो इसे पित्ती उछलना कहते हैं। 50 ग्राम अजवाइन को 50 ग्राम गुड़ के साथ अच्छी प्रकार कूट कर 6-6 ग्राम की गोली बना लें। एक गोली प्रातः शाम को ताज़े पानी के साथ लेने से 1 सप्ताह में ही तमाम शरीर पर फैली हुई पित्ती दूर हो जाएगी। पूरी तरह से अजवाइन के लेने से ये पित्ती नष्ट हो जाती है। इससे आप अजवाइन पूरी तरह से लेने से खत्म हो जाता है। विशेष अजवाइन ताज़ी ही लेनी चाहिए क्योंकि पुरानी हो जाने पर इसका तैलीय अंश नष्ट हो जाने से यह वीर्यहीन हो जाती है। क्वाथ के स्थान पर अर्क या फट का प्रयोग बेहतर है। अजवाइन का अधिक सेवन सिर दर्द में उत्पन्न करता है, इसलिए यह बताए गए डोज के अनुसार ही लेना
चाहिए। मित्रों, अगर हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है और आपको बनाई हुई दवा फ़ायदा करती है तो आप ज़रूर इस दवा को बनाएं और इसका प्रयोग करें। फ्री की दवा है और हर घर में ये आसानी से मिलता है। आप सबके किचन में भी मसाले के रूप में यूज किया जाता है, तो आप इसको उपयोग करिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और मित्रों को, रिश्तेदारों को शेयर करें। मित्रों, हमारा वीडियो देखने के लिए